तो दोस्तों जो मैंने ट्राईपैड मंगाया था वो मेरा आ चुका है। इसे मैंने 31 जुलाई को ऑर्डर किया था और ये मुझे 3 जुलाई को मिल गया। ठीक है, तो इसकी कर लेते हैं हम अनबॉक्सिंग। ये बहुत ही बड़ा सा है और अगर इसको निकालता हूँ इसके अंदर पैकिंग है। तो दोस्तों ये है इसकी पैकिंग। इसके अंदर है ट्राईपैड जो आप देख सकते हो SYVO इस कंपनी का है। इसे आप सो भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, वैसे इसकी MRP जो है वो 3990 है, यानी 3990 रुपये। लेकिन ये खरीदने में पड़ा हुआ है मुझे। मैंने इसे अमेज़ॉन से मंगाया था। अगर आपको ये पसंद आता है तो आप इसको खरीद सकते हो और अगर अच्छा रहेगा तो मैं इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और यहाँ पे थोड़ा इसका दब करके आया है तो देखता हूँ कहीं कोई टूटा या कुछ ना हुआ हो। तो दोस्तों मैं हूँ मनीष और आप देख रहे हैं टेक्निकल इंडिया 2.0। तो देर न करते हुए इसकी कर लेते हैं अनबॉक्सिंग। ये इस तरह से इसकी पैकिंग आती है और इसके अंदर है ट्राईपैड। तो इसको खोल के निकाल लेते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें हमको मिली हैं, क्योंकि कई चीज़ें इसमें दिखी थी जिसमें ये है इसका ट्राईपैड। तो देखने में तो अच्छा है। इसको ओपन कर लेते हैं। ये है ट्राईपैड और जो सुंदर सा है, बढ़िया है और फिलहाल ठीक दिख रहा है। ये इसमें कोई कमी नज़र नहीं आ रही है, कोई टूटा हुआ नहीं है और थोड़ा सा वेट भी है। इसका वेट लगभग 450 ग्राम के आसपास है। और ये है मोबाइल क्लिप होल्डर जो कि मोबाइल लगाने के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो दोस्तों इसको खोल कर देखते हैं इसकी लंबाई कितनी है। की जो लंबाई बढ़ाने के लिए ये क्लिप यहाँ पर लगी हुई हैं, इनको मैं खोल लेता हूँ। ये है ट्राईपैड। यहाँ पर ऊपर इसके लगता है ये, यहाँ पर आप इसको खोल करके यहाँ पर मोबाइल होल्डर लगा सकते हो। ठीक है, और ये इसलिए अगर थोड़ा सा इसमें से कुछ स्विच हैं जिनको आप ढीला और टाइट करके इनको फिर आप सेट कर सकते हो। जैसी आपकी ज़रूरत हो हिसाब से आप सेट करके इसको फोल्ड करके इसको लगा सकते हो। यहाँ पर क्लिप होल्डर है और इस तरह से ये लग जाती है और खुल भी जाती है। तो दोस्तों ये बहुत ही वैसे अच्छा लग रहा है ट्राईपैड हमारे हिसाब से। अगर आप इसको चाहो खरीदना चाहो तो आप इसे खरीद सकते हो अमेज़ॉन से, या फिर आपको लिंक आपका जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है, आप वहां से खरीद सकते हो इसे। तो दोस्तों ये ट्राईपैड मुझे बहुत ही अच्छा लगा
और थोड़ा बहुत नहीं है, ठीक ठाक है, बहुत अच्छा है रेंज के हिसाब से। अगर आप बजट के हिसाब से इसको लेना चाहते हो तो ले सकते हो। मैंने इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से जाकर क्लिक करके आप इसको खरीद सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखें, और हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल टेक्निकल इंडिया 2.0 को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं किसी और प्रोडक्ट के साथ, तो तक के लिए बाय बाय।